अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह साहब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे जी। तो आज का व्लॉग हम स्टार्ट कर रहे हैं बर्ड मार्केट चुंगी अमर सद्दू लाहौर से। प्यारे प्यारे परिंदे जानवर आपको दिखाते हैं, ये उनकी खुराक सारी पड़ी हुई है जी। हसनैन साहब, हसनैन साहब तो हैप्पी हैं जी। अब देखते हैं क्या लेते हैं, आपको भी साहब दिखाते हैं। कैट देखें जी, ऊपर मुर्गे, चूजे, डक्स देखें, डक्स बड़े प्यारे प्यारे जानवर है, मगर इधर ना स्मेल पूछना अच्छी नहीं है। चल सब कुछ प्यारा, मगर जो स्मेल है ना वो प्यारी नहीं है जी इधर। ये कैटी देखो जी, प्यारी प्यारी कैटियाँ। माशाल्लाह दूध पी रहे हैं। मगर आपसे संभाले नहीं जाने ना यार, सही बोले वो पाल रहे थे, इधर ही प्यारे लगते हैं। बड़ा आपा सही बोले पाल जानू को ना चूचों की भाई क्या जा माशाल्लाह बहुत प्यारे। कितने का एक पीस दे रहे भाई ये पीस सस्ता ही है। कितने का? ये सस्ता ही है भाई, 2000 का पेड़। 2000 की जोड़ी बता रहे हैं जी। अच्छा, इनका नाम क्या है? इनका नाम है भाई लव बर्ड। लव बर्ड है। लव बर्ड में नस्लें हैं बस, है सारे लव बर्ड। सही है। बोलते ही वाले हैं, दूसरे हैं, सादे हैं। बोलने वाला नहीं रखता, चलो जी लेते हैं भाई। आगे दिखाते हैं। वो जो बोलने वाले हैं उन पे कह रहे हैं पाबंदी है तो बैन कर देते हैं। अंडा भी पड़ा हुआ नीचे, दो अंडे रखे हुए हैं। वो दिया होगा ना अंडा। क्या होगा मुर्गी ना, मुर्गी की चले हसनैन साहब आगे गई, देखे कोई पसंद आया आपको? बड़े दिनों से ये कह रहे जी हसनैन साहब और जब मानू साहब जी चले जी बर्ड मार्केट। ये देखें सारे लव बर्ड्स हैं जी, मगर हमारे पास ना इनको संभालना मुश्किल होता है। कुछ और ही देखेंगे यार। हाँ बीमार लग रहा है। आ जाओ आ जाओ। हम असल में देखना है इधर डक्स लेनी है, डक्स। बन जाए ना, फिर उसके बाद देखेंगे। आगे देख लिया सारा। काफ़ी अच्छी मार्केट है जी, शॉप्स काफ़ी है। मैं एक मिनट, ये चूचों पहले थे ना हमारे, तो वो मैं लाया था एक मुर्गा बने थे, एक मुर्गी। आप भी सोच रहा कितनी मेहनत से पाले। ये भी देखे जी माशाल्लाह कितने प्यारे बर्ड। भाई ए जोड़ी कितने दे रहे हैं? 3000 की भाई जोड़ी बता रहे हैं। ये भी लव बर्ड है, ये भी लव बर्ड है। ये भी लव बर्ड है। और नहीं ये तो बिल्कुल ही छोटे हैं। ये नहीं वाले सही, ये वाले सही। मार्केट हमने बड़ी अच्छी तरह विज़िट कर ली जी। अब लगी है भूख गोलगप्पे देख के, और इधर भी वो उसे कह रहा है यार कुछ खाना है, वो कह रहा है उसे कुछ खाना है। अब टेस्ट करते हैं जिधर से गोलगप्पे खाते हैं। ये सामने इसके नहीं गोलगप्पे नहीं खाने, गोलगप्पे खाते हैं। ये जी गोलगप्पे आ चुके हैं, अभी हम गोलगप्पे नोश फरमाएंगे। इधर देखो भाई और टेस्ट करके बताएं कैसा लगा आपको। मैंने छोटे वाले ब्रांड में से नहीं छोटा जिम
सही है। सही है। तो यारो यहाँ पे ना ये वो सिबा करने वाली मुर्गियाँ और ये नीचे पट्टियाँ ये मुर्गी छोड़ना मुर्गियाँ चेक कर हाँ ये जी मार्केट में काफ़ी शॉप ना देखी है, मगर इनका ना ये बिस्मिल्लाह स्ट्रीट एडवाइज़र लिखा हुआ है, मगर शॉप का नाम हाजी इश्तियाक हाजी साहब की शॉप। हाजी साहब के नाम से इनकी शॉप है जी। तो इनकी क्वालिटी भी अच्छी है और रेट भी अच्छा है, क्योंकि मार्केट में ना सारा काफ़ी घूमे हैं। एक नंबर मिलेगी, 2 नंबर चीज़ नहीं होएगी। ये गारंटी एक नंबर देंगे, अल्लाह के हुक्म ने 1 नंबर देंगे। ठीक हो गया। हमने भी इनसे ना ये फीड ली है मुर्गियों के लिए। बड़ा देगी जो मर्जी खा हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करो, JM मिनी ज़ू के नाम से है। JM मिनी ज़ू। ये भाइयों से पैरेट्स ले लिए हैं जी। हाँ जी हुसैन साहब, यार हमें छोड़ जाओ, पकड़ के बैठ जाओगे अब। चलो फिर ये भाइयों से लिए हैं जी, पिंजरे समेत ही हमारा सौदा हो गया। इधर आया करेंगे अब तो देख लेना। सब्सक्राइब करना है JM मिनी ज़ू, ठीक है, लग जाएगा पता। ये तकरीबन अभी स्टार्ट किया यार, अभी स्टार्ट किया। चलो ठीक है फिर बैठो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी, ज़ोहर की नमाज़ अदा करके आ चुके हैं। अल्लाह का जितना शुक्र अदा किया जाए उतना कम है। अब पढ़ते हैं कुरान पाक। आप सबसे भी यही रिक्वेस्ट है कि नमाज छोड़ने का कभी सोचिए भी ना, और जितना हो सके चाहे एक सफ़ा आप पढ़ें, मगर कोशिश करें कि डेली कुरान पाक ना पढ़ा करें। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, आपने कमेंट्स करके ना बताना लाजमी है कि हमारे मिनी ज़ू में कौन से जानवर कम में। आप बताते नहीं हैं, गैस करना आपने। ये नूरा, परी, फट्टे के पीछे सिंगू, ये मक्खू रानी इधर है, मलका और जमजम वो बैठी है। बाहर नहीं जाना, अब तेरी बाहर निकल गए। गोश्त बैठे खा रहे। आप कमेंट्स करके बताएं तो इंशाल्लाह मैं सुबह फिर जवाब देता हूं कि आप लोगों का गैस सही है कि गलत है। ठीक है दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।